पकोड़े हैं, ये चटनी है, घेवर है दोस्तों, और ये रोटी है दोस्तों, और ये पापड़ हैं दोस्तों, ये तोरई की सब्जी है दोस्तों। मेरी वीडियो देखो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो मेरी वीडियो दोस्तों। खींचता हूँ देखो, आपने देख ही ना है मेरी वीडियो, खींचता हूँ देखो दोस्तों। मेरी लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।